कंफर्ट्स तो बहुत देखे हैं लाइफ में और डिस्कम्फर्ट्स भी, बट कंफर्टेबली डिस्कम्फर्ट होना ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था। घर से मैं निकली थी बिना कुछ ज्यादा सोचे, बस इतना पता था कि कुछ नया और कुछ इंटरेस्टिंग ट्राई करना है। तो जब मैं देहरादून जा रही थी, ऑल दैट आई वाज होपिंग वाज बेटर वेदर, अ फ्यू माउंटेन्स, अ लॉट ऑफ ग्रीनरी एंड पीस ऑफ माइंड। बट अगर एक्सपेक्टेशन से ज्यादा मिल जाए तो काया की कहानी सिर्फ एक नहीं थी, हर रोज एक नई कहानी थी, एक नया एक्सपीरियंस, एक नई लर्निंग और एक नई फीलिंग थी। अर्ली मॉर्निंग वॉक पे जाना, फ्रेश एयर ब्रीथ करना, मॉर्निंग मेडिटेशन तो तब हो जाता था। काया में जाना हमने कि मिट्टी के घर कैसे बनते हैं, उनका फायदा, और यहाँ तक कि हमने थोड़ी सी कोशिश भी करी बनाने की। अपने अंदर के आर्टिस्ट को बाहर लेके आना, उसके मौके काफी मिलेंगे तुम्हें काया में। मधुमक्खी के घर तैयार करना, बॉनफायर करके रिलैक्स करना, बस ऐसे ही बीत जाता था समय काया पे। बट इट वॉज काइंड ऑफ इम्परफेक्टली परफेक्ट। कभी नेटवर्क ना होने की खुशी और कभी नेटवर्क ना होने की मुश्किल। थिंग्स यू डू फॉर अ नेटवर्क। तो यूट्यूब पे वीडियो अपलोड कर रही हूँ बट यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, तो आई एम जस्ट वॉकिंग, होपफुली मुझे अच्छा कनेक्शन मिल जाए। नेटवर्क तो नहीं मिला बट अलोन टाइम काफी था टू एंजॉय द सीनिक व्यूज फ्रॉम विलेज। कुछ दिन बीच में ऐसे होते थे जब हम कैंपस से निकल के विलेज देखते थे या फिर देहरादून की सिटी लाइफ। रास्ते में लोगों से लिफ्ट लेना और हिच हाइक करके बिल्कुल फ्री में डेस्टिनेशन पे पहुंचना काफी मजेदार था। वैसे तो गाँव अब इतने बेसिक नहीं रहे, बट फिर भी एक थोड़े से बड़े शहर में जाने की खुशी और बाहर का खाने की खुशी तो अलग ही होती है। बट अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, अभी तो हमने घूमना शुरू किया ही है। Well guys, I hope you enjoyed the video and a big thanks to the whole Kaya team for such a wonderful experience. Kaya से related कोई भी information that I have वो I have put in the description box, तो make sure to check it out. And next video में हम लोग घूमेंगे around तिलवारी village, other villages near तिलवारी village, and a little bit small tour of Dehradun city. So stay tuned, and if you enjoyed the video, make sure to hit like and do share this video with your friends. And if you have any queries, drop in comments. कैसा लगा वीडियो वो भी comments में बताओ, and subscribe to my channel if you haven't already. I'll see you soon. Bye.